आज है करवाचौत सुहागनों का दिन जिसमें वो अपने पती के लिए व्रत रखती हैं उनके लिए 16 शुरिंगार करती हैं और अपने पती की लंबी उम्र की कामना भी करती हैं आम और्तों के साथ साथ टीवी सेलेप्स भी इस दिन को खास तरह से सेलिब्रेट कर रहे हैं और अपने पार्टनर के साथ इस दिन को कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं आईए बताते हैं आपको इस वीडियो में अंगत हसीजा, टीवी शो सपना बाबुल का बिदाई का फिर्म आक्टर अंगत कैसे इस दिन को मना रही है, इस बारे में उन्होंने खुद ही बताया है, उन्होंने बताया, मैं हमेशा अपनी पत्ने के साथ सरगी के लिए उठता हूँ, मेरी पत्नी को हर साल व्रत करता उन्होंने बताया, मैं इस दिन अपनी पत्नी के साथ पूरे दिन घर पर रहूँगा, क्योंकि मैं किसी भी प्रोजेक्ट के लिए शूटिंग नहीं कर रहा हूँ, मैं सरगी के लिए जल्दी उठता हूँ, यही वज़े है कि मुझे ये सुनीशित करणा पसंद है कि प्री सकती है, मैं पुआस नहीं रखता, क्योंकि मैं ऐसा करता हूँ, तो मैं चिड़ चिड़ा हूँ चाता हूँ, इस्तिहार को करने वाली सभी महिलाओं के लिए मेरा बहुत सम्मान है, सिर्फ इतना ही नहीं, बलकि नागिन फाइव में विरांशु सिंगानिया के किरदार में और्डियंस का प्यार पाचुके शरद मलूत्रा भी अपने बीवी का खास खयाल रखते हैं, शरद अपने रूटीन और इस दिन की एहमेत के बारे में बताते हुए कहते हैं, इस सार करवचौत के लिए मैं जल्दी उठने का इरादा रखता हूँ, और अपनी पतनी को सरग करने के लिए धार्मी क्रूप से मनाया है, और मैं अपनी पतनी को उतना ही जोश और जुनून के साथ भाग लेता देख रहा हूँ, मैं उसे अपना समय, प्यार और कुछ अच्छी जोडी के छुमके देना चाहूँगा, जिनने वो आज पहन पाए, वी टीवी अक्टर अर लंबे और स्वस्त जीवन के लिए करवाचौत रखती है, मैं यह सुनिश्चित करता हूँ कि उस दिन समय पर घर आऊं और उसके साथ समय बिताऊं, करवाचौत एक पारंप्रिक त्याहार है, जो समाज में कपल की भलाई के लिए बनाया गया है, इस साल भी हम इसे खास त रखने को लेकर कितनी नर्वस थी, लेकिन उनकी प्यार से भरी और हेल्दी सरगी ने उनका ये काम असान कर दिया, तो वही अक्ट्रस दिव्यांका त्रिपार्थी वी समौक के पर काफी खुबसूरत नजर आई, दिव्यांका ने विवेक के साथ एक पिच्चर शेर की, ज अपने हभी के साथ ये प्यारी सी तस्वेश शेर की, जिसमें उनके पती उनके हाथों पर महिंदी लगाते नजर आ रहे हैं, करवचवात की रौनक स्टार्स पर भी खुब देखी जा रही है, और वो भी इस दिन को स्पेशल बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ना चाते हैं झाल